इंडिया की 3 सबसे पॉपुलर सुपर बाइक्स जो हर एक नौजवान की पहली पसंद है और लास्ट वाली बाइक तो पक्का आपकी भी फेवरेट होगी, इसीलिए वीडियो को आखिरी तक देखना। नंबर 3 पे है कावासाकी की निंजा ZX-10R। इस बाइक का तो इंडिया में अलग ही जलवा है, जिसकी माइंड ब्लोइंग साउंड और पावरफुल इंजन के पीछे हर कोई फिदा है, जिसका एक्स शोरूम कीमत शुरू होता है 15 लाख रुपए से। नंबर 2 पे है सुजुकी हायाबुसा। इसे तो आप कहीं भी लेकर चले जाओ, इस बाइक को इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है, क्योंकि हायाबुसा खुद में ही एक ब्रांड है, जिसका एक्स शोरूम कीमत शुरू होता है 16 लाख रुपए से। नंबर 1 पे है कावासाकी निंजा H2। वैसे तो ये बाइक हर एक बाइक राइडर की ड्रीम बाइक है, लेकिन आपकी फेवरेट बाइक कौन सी है नीचे कमेंट में जरूर से बताना।